बुलडोजर की कार्रवाई के डर से खुद दुकानें ध्वस्त कर रहे हैं दुकानदार। आपको बता दें, बीरपुर नगर क्षेत्र में बीते सोमवार को अतिक्रमण मुक्त कराने को लेकर नगर पंचायत प्रशासन ने बुलडोजर की कार्रवाई की थी, जिसके बाद से लोग स्वतः अपना दुकान हटा रहे हैं। बता दें कि नगर पंचायत प्रशासन ने बीरपुर गोल चौक, मेन रोड, हटिया चौक, बसमतिया रोड एवं भगत मोहल्ला के लगभग 350 से अधिक दुकानों व घरों पर कार्रवाई की थी, जिसके बाद से अतिक्रमित किए हुए दुकानदार खुद अपने दुकानों को तोड़ रहे हैं। मंगलवार को बीरपुर नगर क्षेत्र के हॉस्पिटल रोड स्थित दुकानदारों ने अपने दुकान को सुबह से ही हटाना शुरू कर दिया। वहीं नगर पंचायत प्रशासन द्वारा अतिक्रमण मुक्त कराने को लेकर लगातार माइकिंग कराई जा रही है, ताकि जो भी दुकानदार सरकारी जमीन पर अतिक्रमण कर रखे हैं उसे अविलंब खाली करें।